الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على من لا نبي بعد أرسله الله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم رب زدني علما. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم اجعلنا مباركا اينما كنا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويصبر فإن الله لا يزيء أجر المحسنين. مهمان رب دا مهینہ ہے یارو مہمان رب دا مہینہ خیارو
بخشش تعالی خزینہ غیارو لٹ لو بہاراں رمضان آیا رمضان آیا کہہ دیو سبحان اللہ میں مہمان رب دا مہینہ غیاروں بخشش دا آلہ خزینہ غیاروں لٹ لو بہاراں رمضان آیا رمضان آیا سحری دا توفہ لے کے ہے آیا سحری دا توفہ ہے لے کے گیا آیا روزے دا پیغام سب لئی گے لایا لٹ لو بہاراں رمضان آیا رمضان آیا پڑھو نا میرے نال مل کے لٹ لو بہاراں رمضان آیا رمضان آیا لفظ رمضان سارے دی زبان تے آنا چاہیے لٹ لو بہاراں رمضان آیا رمضان آیا تراوی دا جس نے کہ اہتمام کیتا تراوی دا جس نے ہے اہتمام کیتا اللہ نے اس دے ہے انعام کیتا لٹ لو بہاراں رمضان آیا رمضان آیا دعا منگو اے ہو مہینہ ہی گوے دعا منگو اے ہو مہینہ ہی ہووے مکہ بھی ہووے مدینہ بھی ہووے مکہ بھی ہووے مدینہ بھی ہووے لٹ لو بہاراں رمضان آیا رمضان آیا مسجد گونجانی چاہیے مل کے محبت دا ترانہ پڑھو لٹ لو بہاراں رمضان آیا رمضان آیا افطاری دے ویلے مٹھیاں کھجوراں افطاری دے ویلے مٹھیاں کھجوراں افطاری دے ویلے مٹھیاں کھجوراں جنت چ مل سن سونیاں حوراں جنت چ مل سنے سونیاں حوراں لٹ لو بہاراں رمضان آیا رمضان آیا مہمان رب دا مہینہ غیاروں بخشش دا آلہ خزینہ غیاروں لٹ لو بہاراں رمضان آیا رمضان آیا ہر قسم دی حمد و ثنا اللہ وحدہ لا شریک دی ذات پاک واسطے خاص درود و سلام سیدنا و امامنا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی ذات گرامی تے زیوکار معزز سامعین و سامعات اللہ تعالیٰ دا بے حد شکر ہے کہ اس مالک نے سانو رمضان مبارک دی اٹھویں افطاری کرن دی توفیق عطا فرمائی اللہ تعالیٰ انہ اٹھاں دنہ دے اندر روزے رکھنے تلاوت کرنا عبادت کرنا سخاوت کرنا سیر و افطار دا اہتمام کرنا تمام نیکیاں اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ دے اندر قبول و منظور فرما کے ساڈے سارے واسطے ہدایت اور نجات دا سبب بنا شور ختم کرو شور آواز دے اندر صاف کرو آواز سمجھ لگنی چاہیے
हजरात अल्लाह ताला दा खास फजलो करम है मोहतरम जनाब हाजी अब्दुल जबार साहब, हाजी नज़ीर अहमद साहब, मौलाना अबू जर साहब, मस्जिद दी इंतजामिया मुआविनीन अहबाब जमात उन्हां दी वसादत दे नाल तुसां अहबाब की ज़ियारत का पहली मरतबा मौका मिले। मैं दुआ गो हाँ अल्लाह ताला तुहाडे सारयां ते अपनियां रहमतां फरमाए और अल्लाह तुहानू झोलियां भर भर के रिज़्क़े हलाल नसीब फरमाए। जे इस मजमे दे अंदर कोई बे औलाद बैठा है अल्लाह अपनी रहमत दे नेक साले नूरीना औलाद अता फरमाए। कोई बीमार बैठा है अल्लाह अपनी रहमत दे नाल शिफाए कामला आजला नसीब फरमाए। रमज़ान उल मुबारक दा महीना, तवज्जो मेरी तरफ, रमज़ान उल मुबारक दा महीना मिल जाना ये बहुत बड़ी सआदत दी बात है। वरना देखो पिछले साल दे अंदर कई साडे प्यारे जिन्हां साडे नाल रोज़े रखे, सैर व अफ्तार दा तमाम कीता, नमाज़ां साडे नाल मिल के पढ़ियां, क़यामुल लैल साडे नाल रल के कीता, लेकिन अज नज़र नहीं आ रहा। मैं इत्थे ये भी दुआ करांगा अल्लाह सोहणिया मेरे समैत जिन्हां दे प्यारे इस दुनिया तो चले गए अल्लाह उन्हां दी मगफरत फरमा। या अल्लाह उन्हां दीयां कबरां नूं जन्नत दे बाग बना। या अल्लाह उन्हां दीयां कबरां नूं तहद्दे निगाह फराख फरमा। हजरात रमज़ान मुबारक दा मिल जाना ये बड़ी सआदत की बात है। और हदीस पाक दे अंदर आंदे नबी पाक अलैहि सलातु वसलाम जदों रमज़ान मुबारक आ जाता ना आप इंज सखावत करया करदे जिवें तेज़ आंधी चलदी। यानी रमज़ान मुबारक नू गनीमत जाना जानना चाहिए। इहदे अंदर रज रज के तिलावतां इबादतां सखावतां क़यामुल लैल और ज़्यादा तो ज़्यादा नेकियां करनियां चाहीदियां ने, क्योंकि बंदा इन्हां दिनां विच एक नेकी करदे अल्लाह 700 तक बढ़ा देंदा है। बंदा एक नेकी करदे अल्लाह 700 तक बढ़ा देंदा है। ते रोज़ा बंदा रख दे, नबी पाक ने फरमाया इबने आदम दे हर अमल नू वधाया जांदा है, वधा वधा के एक नेकी नू 700 गुना तक बढ़ा दिता जांदा है। जदों रोज़े दी वारी आंदी अल्लाह फरमांदे ने मेरे फरिश्तियो रोज़े दा अमल तुसी नहीं लिखना, असौमुली व आना अजजी बिही, मेरे बंदे ने मेरे वास्ते भुख बर्दाश्त कीती, प्यास बर्दाश्त कीती, मेरे बंदे ने रोज़ा मेरे वास्ते रखिए ते इहदा अजर भी मैं आप अता करांगा। ते अजर क्या है? अगली हदीस दे अंदर आप फरमांदे लिस्सा इमी फरहतान, रोज़ेदार नू दो खुशियां मिलदियां ने। एक ते जदों अफतारी करदे उदों खुशी मिलदी है, ते दूसरी खुशी उदों मिलेगी जदों अल्लाह ताला अपना दीदार कराएगा। दुआ करो अल्लाह कयामत वाले दिन जन्नत दे अंदर सानू सारे नू अपना दीदार नसीब फरमाए। हरात ये नेकियां दा मौसम बहार है, नेकियां करनिया ने, रोज़े भी रखने ने, तिलावत भी करनी है, इबादत भी करनी है, तरावियां भी पढ़निया ने और क़यामुल लैल भी करना, जिन्ना हो सके नेकियां करनिया ने। जिथे नमाज वाली नेकी करनी है, जिथे रोज़े वाली नेकी करनी, ध्यान मेरे वाल करिया जे, जिथे तिलावत वाली नेकी करनी है, जिथे तरावी वाली नेकी करनी है, जिथे इबादत वाली नेकी करनी है, जिथे सैर अवतार वाली नेकी करनी है, जिथे रोज़े वाली नेकी करनी है, उथे अपने महल्ले दे अंदर, अपने रिश्तेदारां दे अंदर, अपने गाँव दे अंदर, अपने अजीज़ो अकारब दे अंदर उन्हां नाल भी, रब दी मखलूक नाल भी नेकी करनी है, अपने भैणां भरावां नाल भी नेकी करनी है। जदों असीं नेकी करांगे मिलेगा क्या? आइए मैं कुरान पाक दे चार मुकाम पढ़ के अपनी बात का आगाज करना, तवज्जो करना। हबीबे ब्रिया जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु, सारे दुरूदे पाक पढ़ो सल्लल्लाहु। जिहड़ा बंदा एक बारी दुरूदे पाक पढ़ दे अल्लाह 10 गुनाह माफ कर दे, 10 दराजात बुलंद कर दे, 10 नेकियां अता कर दे। ते रमज़ान मुबारक ते वैसे नेकियां दा मौसम बहार है, गोडे छड़ के तेरा बेदार हो के उशार हो के सोने दी जात पाक ते दुरूदे पाक पढ़ो, मस्जिद गूंज जानी चाहिदी है। हबीबे किबरिया जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह ताला ने नबी पाक अलैहि सलातु वसलाम दे सीना पाक ते कुरान पाक नाज़िल फरमाया। अल्लाह फरमांदे ने इन्ना रहमत अल्लाही करीब मिनल मुहसिनीन, ए कायनात दे लोग
को रमजान मुबारक दा महीना है। हर बंदा रब दी रहमत दा मुतलाशी है। किसे भी शोबे नाल तल्लक रखण वाला को डॉक्टर है, वकील है, जज है, प्रोफेसर है, जमींदार है, दुकानदार है, ताजर है, मौलवी है, इमाम है, खतीब है, गरीब है, बड़े छोटे, हर बंदा अल्लाह ताला दी रहमत दा मुतलाशी है। हर बंदा कहंदा मौलाना रब दी रहमत किवें मिलेगी, आइए अल्लाह दा कुरान दसदा पे। अल्लाह फरमांदे ने इन्ना रहमत अल्लाह की करीब मिनल मुहसिनीन, अल्लाह दियां रहमतां ने की करन वालियां दे नाल नाल ने, अल्लाह दियां रहमतां ने की करन वालियां दे करीब करीब ने। मुसलमाना जे चाहना तेरे घर ते अल्लाह दियां रहमतां नेकियां करया कर, जे चाहना है तेरे बच्चियां ते अल्लाह दियां रहमतां कौन नेकियां करया कर, जे चाहना है तेरी दुकान ते अल्लाह दियां रहमतां कौन नेकी करया कर, जे चाहना है तेरे कारखाने फैक्ट्री ते अल्लाह दियां रहमतां कौन फिर नेकियां करया कर, जे चाहना है तेरी फसल ते अल्लाह दियां रहमतां कौन नेकियां करया कर, क्योंकि अल्लाह फरमांदे ने इन्ना रहमत लागी करीब मिनल मुहसिनीन, नेकियां करदा जाएगा रब दियां रहमतां तेरे ते वसदियां जाणगियां। रमजान दा महीना रहमतां वाला महीना है। ते नबी पाक ने सलातो सलाम फरमांदे ने जदों रमजान आ जांदे अल्लाह अपनी रहमत दे दरवाजे खोल छड़दा है। अल्लाह दी रहमत दे दरवाजे खुले ने, आ जा नेकियां करिए, अपनी झोली दे अंदर रब दियां रहमतां पा लईए। अल्लाह दे कुरान दा कौर मुकाम समात परमाणा इमाम तादा करना। अल्लाह फरमांदे ने वा इन्नल्लाहा लामाल मुहसिनी ने, अल्लाह फरमांदे ने कायनात दे लोगों ने की करन वालियां दे नाल लाल मेरी मदद दे, नेकी करन वालियां दे नाल लाल मेरियां मददां ने। अगर तू चाहने तेरे सज्जे भी अल्लाह दी मदद होए, तेरे खब्बे भी अल्लाह दी मदद होए, तेरे उत्ते भी अल्लाह दी मदद होए, फिर नेकियां करया कर। तीसरा मुकाम अल्लाह दे कुरान दा, अल्लाह फरमांदे ने वा अहसिनु इन्नल्लाहा युहिब्बुल मुहसिनीने, फरमाया कायनात दे लोगों ने की करो, नेकी करन वालियां नूं अल्लाह बड़ा पसंद करदा है, नेकी करन वालियां नूं अल्लाह बड़ा प्यार करदा है, बड़ी मोहब्बत करदे। जे चाहने रब दा प्यारा बनना फिर नेकियां करया कर। अल्लाह दे कुरान दा चौथा मुकाम, अल्लाह फरमांदे ने इन्ना मुमैयता के वाया सुबिर वा इन्नल्ला अजरल मुहसिनी नम, फरमाया जड़ा बंदा रब को डर गया और सबर कर गया, अल्लाह नेकी करन वालियां दियां नेकियां जाया नहीं जे करदा। लोग कहंदे ने यार छड्डो केड़ा जमाना नेकी करन दा, हुण ते नेकी गल पै जांदी है, नेकी उल्टी पै जांदी है, नेकी करन दा फायदा कोई नहीं। गलत कहंदे ने, रब दा कुरान कहंदा पै पा इन्नल्लाहा ला युज़ीउ अजरल मुहसिनीन, अल्लाह अपने बंदियां दियां नेकियां जाया नहीं जे करदा। हल जजा उल एहसान इल्ला ल एहसान, नेकी दा बदला नेकी है। जे तेरा भरा नेकी दा बदला नेकी नाल नहीं देगा ते रब जरूर नेकी दा बदला देगा। जे तेरे मापे नेकी दा बदला नेकी नाल नहीं देंगे, रब जरूर तेनू नेकी दा बदला देगा। जे तेरे भैणा भरा नेकी दा बदला नेकी नाल नहीं देंगे ते रब जरूर नेकी दा बदला देगा। जेड़े तेरा महल्लेदार तेरा रिश्तेदार तेरा गवांडी तेरे पिंड वाला नेकी दा बदला नेकी नाल नहीं देगा ते रब नेकी दा बदला नेकी नाल देगा। नेकियां नहीं जे छड़नियां है। जड़ा मैं आखरी मुकाम पढ़े सूरा यूसुफ दी आया मुबारक दे को टुकड़ा तिलावत कीता है, इहदा पसे मंजर क्या है तवज्जो करना मेरे तुहाडे पीरो मुरशद जनाब मुहम्मद
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तरह बहार पैदा करो, सोने का नाम आए, तरह गज वढ़ के दुरू दे पाक पढ़ना मेरी मजबूरी है। सोने की ना आजाद पाक का तदकरा है ते मजमा तड़पे ना ते अल्लाह की कसमें तकरीर करन दा मजा नहीं आता। तरह मुहब्बत का इजहार करो, सोने नबी पाक नाल अकीदत का इजहार करो। फरांस के कुत्तियां नूं पता चल जाए जिन्हें बैठे ने नबी पाक के नौकर ते गुलाम बैठे ने, खत्मे नबुवत के पहरेदार बैठे ने, नमूसे रिसालत ते मुहाफ़िज़ बैठे ने। हबीबे किबरिया जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस सुने दा नाम है जिन्हां दे बारे में मुहब्बत प्यार नाल कहना चाहना। सारे अंबिया सफा विच मेरा नबी इमाम हले तक तड़पे नहीं रहा गज के को सुभान अल्लाह। सारे अंबिया सफा विच मेरा नबी इमाम कुल अंबिया सफा विच मेरा नबी इमाम कुल अंबिया तो उच्चा मेरे आका दा मुकाम सारे अंबिया सफा विच मेरा नबी इमाम सिदरा ते रब ने सदया मेहमान बनिया रब दा फलका ते रब ने सदया मेहमान बनिया रब दा जिबरील लैण आया वेल असी अदब दा सीधी रात जाके सोगना सीधी रात जाके सोना बनिया रब दा मेहमान सारे अंबिया सफा विच मेरा नबी इमाम को ना मेरा नबी साडा नबी इमाम कुल अंबिया सफा विच साडा नबी इमाम जेड़ा हुण तक नहीं बोलिया यह जुमला सुन के इंशाल्लाह तड़प के कहेगा सुबहान अल्लाह अल्लाह अकबर पत्थरां वी कलमा पढ़िया बू जगल दी मुठी विच पत्थरां वी कलमा पढ़िया बू जगल दी मुठी विच जिबरील आवे जावे मेरे आका दी गली विच पत्थरां वी कलमा पढ़िया बू जगल दी मुठी विच जिबरील आवे जावे मेरे आका दी गली विच ओ सरदार नूरियां दा सरदार नूरियां दा मेरे आका दा गुलाम सारे अंबिया सफा विच मेरा नबी बोलो बोलो मेरा नबी इमाम नहीं पै बोलते बोलना पैना है मेरी ते मजबूरी है जिनी देर तक कुछ ना बोले मैं अगे कोई नहीं चलना। अल्लाह अकबर सारे अंबिया सफा विच मेरा नबी इमाम कुल अंबिया सफा विच साडा नबी जे इंज नहीं समझे ते इंज तड़पाना चाहना। बीबी आमिना दा जुलाले सारी दुनिया चो बेमिसाले नारे तकबीर अजमते मुस्तफा अजमते सहाबा अजमते मुस्तफा हजरत मौलाना अहमद हसन साजिद साहेब। माई आमिना दा जुलाले सारी दुनिया चो बेमिसाले बीबी आमिना दा जुलाले सारी दुनिया चो बेमिसाले गल मुकद्दरां दी की सुनावा गल मुकद्दरां दी की सुनावा आके गली मां मैं वारी जावा
सोना मुखड़ा आए सोना मुखड़ा सोनी चाले सारी दुनिया जो बेमिसाले माई आमिना दा जो लाले सारी दुनिया जो बेमिसाले। हाजी साहब तो जो करना जेड़ा बंदा कहंदा मैं बड़ा वड्डा कंजूस हाँ जिंदगी दे अंदर कदी सुभान अल्लाह नहीं कही ए जुमला सुन के निशा लो भी सुभान अल्लाह कहेगा सिद्दीक उमर दी क्या बात है सिद्दीक उमर दी क्या बात है मिलिया जिनानू सोने दा साथ सुते अज भी आए सुते अज भी आका दे नाले सारी दुनिया चो बेमिसाले माई आमिना दा जो लाले सारी दुनिया चो बेमिसाले हबीबे किबरिया जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुसी जाग गए हो बेदार हो गए हो ते लो मैं तकरीर शुरू कर लगा वा ऐ जड़ी मैं आया मुबारक पड़ी इन्ना कुमैयत तक वयसबिर फा इनल्लाह खला युजी अजर अल मुहसिनिन ए दापस मंदिर के आ गए अल्लाहु अकबर अल्लाह हजरत यूसुफ अली सलाम सलाम नु अरसा दराद हो गए भरावा तो विछड़िया अल्लाहु अकबर अल्लाह हुन जनाब हजरत यूसुफ अली सलाम सलाम नु अल्लाह ताला ने मिस्र दियां बादशाहतां अता कर दितियां ने अल्लाह कायनात दे लोगो जमाना लख किसे नु मटाना चाहे कोई नहीं मिटा सकदा अगर रब ना चाहे रब इज्जत देवे ते कोई जलील कर सकदा जे रब जलील कर देवे ते कोई बचा नहीं दे सकदा उस रब दा फैसले हजरत यूसुफ अलैहि सलातो व सलाम नु परावा कुएं दे अंदर सुटिया यूसुफ दा नाम इक मिट जाएगा हजरत यूसुफ नु परावा चंद टिकियां दे अवज विच आ यूसुफ दा नाम इक मिट जाएगा लेकिन अल्लाह ताला ने कुएं दे अंदरों निकाल करके मिस्र दा बादशाह बना दिता है वो जो चाहे तो कतरों को समंदर कर दे वो जो चाहे तो यतीमों को पैगंबर कर दे किसी को ताज सुल्तानी किसी को भीग दर दर दे मेरे अल्लाह तेरी मर्जी जिधर चाहे उधर कर दे। अल्लाह को अकबल्ला हजरत यूसुफ अलैहि सलातो व सलाम मिस्र दे वजीरे खजाना बन गए ने इधर गदर ते बिन्यामीन नु भी गदर ते यूसुफ ने अपने को रख लिए पर आ गए ने वापस गल्ला मुक गया है घर दिनरो राशन मुक गया है। सैयदना यकूब अलैहि सलातो व सलाम ने अपने बेटियां नु थोड़ा जिया गल्ला दिता जमा पूंजी दीदी है फरमान लगे ले जाओ जा करके बादशाह नु मेरा सलाम भी कहना पैगाम भी देना ते खत भी उन्नु मेरा जनाब पेश कर देना। अल्लाह को अकबर ला हजरत यूसुफ अलैहि सलातो व सलाम दे परा चलदे चलदे एन मिस्र दे अंदर पहुंचे ना शागी मखाल दे अंदर दाखिल होए ना ते कुरान बयान करदा फलम्मा दखलु अलैहि कालु या अय्युगल अजीज मसाना व अकलन जुर व जीना बिजात मुजा व औविलन कैला व तसद्दक अलैना इन्नल्लाह यजज़िल मुतसद्दिकीन। अल्लाह को अकबर भरावा इंज जा करके अपना दुखड़ा हजरत यूसुफ अली सलातो व सलाम नु सुनाया इन्हां नु नहीं पता साडा वीर वजीरे खजाना बन गया है ये ते ओ कोई है जिन्हों असी खूह दे अंदर सुटिया ये ओ कोई है जेड़ा साडियां मारा खाण वाला ये ते ओ कोई है जिन्हों असी चंद टप्पे टकियां दे वज विच आ पता कोई नहीं अपना दुख रख दे पैने इधर वेखी ओए मुरीद के दबस
ਸੀਆ ਅੱਲਾ ਦੀ ਕਸਮੇ ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ ਭਰਾਵਾਂ ਕੋਲੋਂ ਦੁੱਖ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਭਰਾਵਾਂ ਕੋਲੋਂ ਭਰਾਵਾਂ ਦੀਆਂ ਤਕਲੀਫਾਂ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਮਾਰਾਂ ਮਾਰਨ ਵਾਲੇ ਚੰਦ ਟੱਕਿਆਂ ਦੀ ਵਧ ਵੇਚਣ ਵਾਲੇ ਭਰਾ ਕਹਿੰਦੇ ਪੈਣਿਆ ਆਈਓ ਗੱਲ ਅਜ਼ੀਜ਼ ਮਸਾਨਾ ਵਾ ਅਗਲਾ ਨਜ਼ਰ ਨੂੰ ਵਜੀਨਾ ਬੀਬੀ ਜ਼ਾ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਅਸੀਂ ਵੀ ਤਕਲੀਫ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹਾਂ ਤੇ ਸਾਡੇ ਘਰ ਵਾਲੇ ਵੀ ਤਕਲੀਫ ਦੇ ਅੰਦਰ ਨੇ ਓਏ ਅਜ਼ੀਜ਼ ਦੇ ਮਿਸਰ ਸਾਡੇ ਵੱਲ ਧਿਆਨ ਕਰ ਦੁੱਖਾਂ ਦੇ ਮਾਰੇ ਭੁੱਖਾਂ ਦੇ ਮਾਰੇ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਆਇਆ ਇੰਜ ਕਰਨਾ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਜਮਾਂ ਪੂੰਜੀ ਲੈ ਕਰਕੇ ਆਇਆ ਐ ਰੱਖ ਲੈ ਤੇ ਦੇਵਸ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸਾਨੂੰ ਗੱਲਾਂ ਦੇ ਦੇ ਤੇ ਹੋ ਸਕਦਾ ਅੱਲਾ ਦੀ ਕਸਮੇ ਮੈਂ ਤੇ ਜਦੋਂ ਕੁਰਾਨੇ ਪਾਕ ਦੀ ਆਇਤ ਪੜ੍ਹਨਾ ਵਾ ਮੇਰਾ ਤੇ ਕਲੇਜਾ ਕੰਬ ਜਾਂਦਾ ਏ ਨਬੀ ਦੀ ਔਲਾਦ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਐ ਥੋੜੀ ਜੀ ਜਮਾਂ ਪੂੰਜੀ ਲੈ ਲੈ ਇਹਦੇ ਇਵਜ ਦੇ ਅੰਦਰ ਗੱਲਾਂ ਦੇ ਦੇ ਵਾਦਾ ਸਦਕਾ ਲਈ ਨਾ ਵਾਦਾ ਸਦਕਾ ਲਈ ਨਾ ਓਏ ਵਜ਼ੀਰੇ ਖਜ਼ਾਨਾ ਅਸੀਂ ਏਡੇ ਮਜਬੂਰ ਹੋ ਗਏ ਆ ਸਾਨੂੰ ਸਦਕਾ ਵੀ ਲੱਗਦੇ ਕੁਝ ਸਦਕੇ ਹੀ ਦੇ ਛੱਡਣਾ ਅੱਲਾ ਕੋ ਅੱਬੱਲਾ ਕਾਇਨਾਤ ਦੇ ਲੋਗੋ ਬੰਦੇ ਦੇ ਦਿਲ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇਨਸਾਨ ਸੀਨੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇਨਸਾਨ ਵਾਲਾ ਦਿਲ ਹੋਏ ਤੇ ਭਰਾਵਾਂ ਦਾ ਦੁੱਖ ਨਹੀਂ ਵੇਖਿਆ ਜਾਂਦਾ ਅੱਲਾ ਕੋ ਅੱਬੱਲਾ ਹਜ਼ਰਤ ਯੂਸਫ ਅਲੀ ਸਲਾਤੋ ਅਸਲਾਮ ਨੇ ਵਿੱਚੋਂ ਵਿੱਚੋਂ ਰੱਬ ਨਾਲ ਕਾਲਾ ਮਿਲਾ ਲਈਆਂ ਅੱਲਾ ਮੇਰੇ ਭਰਾ ਮੇਰੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਦੁਖੀ ਬਣ ਕੇ ਆਏ ਨੇ ਅੱਲਾ ਮੇਰੇ ਭਰਾ ਮੇਰੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਮਜਬੂਰ ਬਣ ਕੇ ਆਏ ਨੇ ਅੱਲਾ ਹੁਣ ਤੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਰਾਤ ਨਹੀਂ ਛੁਪਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਅੱਲਾ ਕੋ ਅੱਬੱਲਾ ਅਗਰ ਬੰਦਾ ਸਮਝੇ ਨਾ ਕਾਇਨਾਤ ਦੇ ਲੋਕੋ ਭਰਾਵਾਂ ਦੇ ਦੁੱਖ ਸੁੱਖ ਸਾਂਦੇ ਹੋਇਆ ਕਰਦੇ ਨੇ ਭਰਾਵਾਂ ਦੀਆਂ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਕਮੀਆਂ ਸਾਂਝੀਆਂ ਹੋਇਆ ਕਰਦੀਆਂ ਨੇ ਰਮਦਾਨ ਦਾ ਮਹੀਨਾ ਏ ਰੋਜ਼ੇ ਵੀ ਰੱਖੀ ਜਾਂਦੇ ਭਰਾ ਤੋਂ ਨਫ਼ਰਤ ਵੀ ਕਰੀ ਜਾਂਦੇ ਰੋਜ਼ੇ ਵੀ ਰੱਖੀ ਜਾਣੇ ਭਰਾਵਾਂ ਨਾਲ ਲੜਾਈਆਂ ਵੀ ਕਰੀ ਜਾਣਾ ਏ ਰੋਜ਼ੇ ਵੀ ਰੱਖੀ ਜਾਣੇ ਭਰਾ ਦਾ ਬਾਈਕਾਟ ਵੀ ਕਰੀ ਜਾਣੇ ਰਾਤ ਦੀਆਂ ਤਰਾਵੀਆਂ ਰਾਤ ਨੂੰ ਉੱਠ ਕਰਕੇ ਤਹਜਦਾਂ ਵੀ ਪੜੀ ਜਾਣੇ ਸੱਕੇ ਭਰਾ ਨਾਲ ਦੁਸ਼ਮਣੀਆਂ ਕਮਾਈ ਜਾਣੇ ਨਾ ਨਾ ਵੀਰ ਵੀਰਾਂ ਦੀਆਂ ਬਾਵਾਂ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਵੀਰ ਵੀਰਾਂ ਦੀਆਂ ਹਿੰਮਤਾਂ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਵੀਰ ਵੀਰਾਂ ਦੀਆਂ ਤਾਕਤ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਤੈਨੂੰ ਕਿਸੇ ਨੇ ਗਲਤ ਸਮਝਾ ਦਿੱਤਾ ਭਰਾ ਸ਼ਰੀਕ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਅੱਲਾ ਦੀ ਕਸਮੇ ਭਰਾ ਤੇ ਬੰਦੇ ਦੀ ਤਾਕਤ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਭਰਾ ਤੇ ਬੰਦੇ ਦੀ ਹਿੰਮਤ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਭਰਾ ਤੇ ਬੰਦੇ ਦੇ ਹੌਸਲੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਵੀਰ ਵੀਰਾਂ ਦੇ ਉਹ ਦਰੇ ਦੀ ਖੋਂਦੇ ਤੇ ਵੀਰ ਵੀਰਾਂ ਦੀਆਂ ਬਾਵਾਂ ਸਿਰਾਂਦੇ ਤਾਜ ਨੇ ਵੀਰਾ ਤੇ ਮਾਵਾਂ ਠੰਡੀਆਂ ਛਾਵਾਂ ਬਾਪ ਮਰੇ ਸਿਰ ਨੰਗਾ ਗੋਵੇ ਤੇ ਵੀਰ ਮਰਨ ਕੰਡ ਖਾਲੀ ਮਾਵਾਂ ਬਾਜੀ ਮੁਹੰਮਦ ਬਖਸ਼ਾ ਤੇ ਕੌਣ ਕਰੇ ਰਖਵਾਲੀ ਬਾਪ ਮਰੇ ਸਿਰ ਨੰਗਾ ਖੋਵੇ ਤੇ ਮਾਂ ਮਰੇ ਘਰ ਵੇਲਾ ਭਾਈਆਂ ਬਾਜੀ ਮੁਹੰਮਦ ਬਖਸ਼ਾ ਤੇ ਉਜੜ ਜਾਂਦਾ ਈ ਮੇਲਾ ਤੇ ਸਹਿ ਸਹਿ ਜੋੜ ਸੰਗਤ ਦੇ ਵੇਖੇ ਤੇ ਆਖਰ ਵਿੱਥਾਂ ਪਈਆਂ ਜਿੰਨਾ ਬਿਨਾ ਇੱਕ ਪਲ ਨਹੀਂ ਸਰੇਂਦੇ ਤੇ ਉਹ ਸ਼ਕਲਾਂ ਯਾਦ ਨਾ ਰਹੀਆਂ
भरा कहते पैने अयो खल अजीज मसना वा अकल नजर वजीना बेबिजाते मुजातन पाऊ पिला नल कैला वत सब्द कालीना इन अल्लाहा याज जिल मुतसद्दिकी अल्लाहु अकबर अल्लाह हजरत यूसुफ अलैहि सलातो सलाम दे सामने भरावां अपना दुख सुनाए अपना दर्द सुनाए ते हजरत यूसुफ अलैहि सलातो सलाम ने अल्लाह नाल गल्लां मिलाईयां ने आसमान वाला रब कहंदे यूसुफ हुण राज रखण दी लोड़ कोई नहीं रा सारे राज खोल दे हजरत यूसुफ कहंदे ने काला खाला अलिम तुम मा फाल तुम भी यूसुफ दसो ना तुसी अपने यूसुफ नाल की कीता जे अल्लाह को अकबर यूसुफ दा मामला की मामला है उन्हें सारे एक दूसरे दे मुंह वाल वेंदे ने ते कदी कदे ते यूसुफ वाल वेंदे ने एक कहंदा यार इहदे बोलन दा अंदाज साडे बाबे यकूब नाल मिलदा है इहदी पेशानी साडे बाप वर्गी है इहदे रुखसार साडे बाप वर्गे ने आपस दे अंदर गल्लां करदियां करदियां एक बोल करके कहंदे कालू सलाम तू ये कह लगे यूसुफ असा तेन चंद टकयाच दिता सी एडिया सरदारियां एडिया इज्जत किवें मिलिया अदर ते यूसुफ कहंदे ने कदम अल्लाह को अलैना इन्ना सुबेर व इन अल्लाह युज़ीउ अजरल मुहसिनीन नारे तकबीर अजमते मुस्तफ़ा अजमते सहाबा हाजत रवा मुश्किल कुशा हजरत मौलाना अहमद हसन साजिद साहब अल्लाह अल्लाह कुर्बान जावा ध्यान करया दे अल्लाह दे पैगंबर कदर ते यूसुफ कहंदे ने सारा मेरे रब दा एहसान है उस रब ने मैनू कुएं विचों कढ़ के मिस्र दा बादशाह बना करीता इंज कह लो हजरत यूसुफ कहंदे पैने खालिका तेरिया ने सब मेहरबानियां राज का तेरिया ने सब मेहरबानियां राज का तेरिया ने सब मेहरबानियां मौला तेरी शान निराली नबी वली सब तेरे सवाली जेड़ा तेरे दर ते आवे मोड़े ओनू कदी ना खाली असी जिदों दी होश संभाली असियां तेरे दर दे सवाली होर किसे दर जाना नहीं तू ही खैरां पानिया खालका तेरिया ने सब मेहरबानिया राज का तेरिया ने सब मेहरबानिया अगर तेयू सफरी सलातो सलाम दे भरावा वेख्या ना अल्लाह को अल्लाह पता की कहंदे ने कालू तल्ला गे लकद आ सारा कल्ला को अलैना व इन कुन्ना लखाते ना जेड़ी मैं गल समझा लग्या मेरे मौजूद नाल तलक रखण वाली भरा ने वेख्या ना दरते यूसुफ अलैहि सलातो सलाम मिस्र दे वजीरे खजाना बन गए ने कहन लगे यूसुफ असी तेरी फजीलत नू मन गए हां असी तेरी फजीलत नू मन गए जे बरादरी दे अंदर को भैन भरा अल्लाह उनू इज्जत दे दे ते तस्लीम कर लेना चाहिए मन लेना चाहिए एवें अपनी अना नहीं बनानी चाहिए हजरत यूसुफ अलैहि सलातो सलाम दे भरावां मन लिया कालू तल्ला ही लकद आ सारा कल्ला हो अलैना
फरमान लगे यूसुफ असी मन गए रब ने सानू तेरे तो तेन रब ने साडे तो इज्जत अता कर दितियां शाना अता कर दितियां सी गलती ते सां ते जो हजरत यूसुफ के सामने भरावान अपनी गलती का इजहार किया हजरत यूसुफ ने नहीं कहा मैं पता है तुम मैं खूह के अंदर सुटिया चंद टकिया की वध वेचिया माँ तो दूर किया बाप तो दूर किया माँ की कबर तो दूर कर दिता बाप की मुहब्बत तो दूर कर दिता मेरी जिंदगी के बड़े अहम साल तुम जाया कर दिते हजरत यूसुफ ने कोई गल नहीं की गल ए कोई नेकी मैं तेन दसना चाहना तेरी जिंदगी के अंदर कोई ऐसी नेकी है जी भरा ने तेरे ज्यादा अपनी गलती मन गए जे ते मैं कहना ला तशरीब अलैकुम अल्यौम यग़फिरुल्लाहु लकुम वहुवा अरहमुर राहिमीन मैं भी अज तुहाडे कोलों बदला नहीं लवांगा तुहानू सारयां नू माफ कर दिता जे कल्ला माफ ही नहीं कीता मैं अपने रब कोलों भी तुहाडे वास्ते बख्शिश मंगांगा अल्लाह तुहानू माफ कर देवे अल्लाहु अकबर अल्लाह भरावां नू माफ कर देना ये भी नेकी है ये भी नबी पाक ने फरमाया रहमत ते कायनात फरमांदे ने नबी पाक फरमांदे ने अल्लाह उस बंदे ते रहम करे जिहड़ा सुलह करन दे अंदर पहल करदा है रोजे रख रहे ना असीं इंशाअल्लाह रख रहे हो माशाअल्लाह जिहड़े रख रहे ना हथ खड़े करो खा माशाअल्लाह जिवें रोजा रखना लाजमी है ना इवें अल्लाह की कसमें दिल साफ रखना भी लाजमी जिस बंदे दे दिल के अंदर बुगज़ है कीना है नफरत है उसकी कोई भी इबादत कबूल होंदी नबी पाक ने फरमाया तीन दिन तो ज्यादा बंदा अपने भरा नाल नाराज रहे अल्लाह कोई भी इबादत कबूल करदा ते मैं उम्मीद कर सकना सिखम वालियां कोल इंशाला अज तो बाद जिहड़े भरा लड़े ने सुलह करोगे इंशाला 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 इस प्रोग्राम का मकसद पूरा हो जाना है जे दो लड़े भरा आपस के अंदर सुलह कर ली जिंदगी का कोई पता नहीं पिछले साल जेडे रमजान के अंदर सन अज नज़र नहीं आ रहे अगले रमजान के अंदर पता नहीं असा होना है कि नहीं होना आइए लड़ाइया खत्म करिए अल्लाह अपने दिलों को साफ करिए नेकी का जज्बा पैदा कीजिए हबीबे करिया जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला ने नबी पाक सलाम दे सीना पाक ते कुराने पाक नादल फरमाया ध्यान करया जे अल्लाह फरमांदे ने इन्ना कुमैयता के वाया सबिर वा इन्नल्लाहा ला युज़ी अजरल मुहसिनीन जेड़ा रब कोल डर गया ते नेकी कीती अल्लाह ओदियां नेकियां जाया नहीं जे करदा पहला मसला समय दे अंदर आया नेकी कीजिए अपने भरावां नाल सुलह कीजिए माफ कीजिए ते दूसरी गल कर लगा वा शेख अब्दुल मनार रासिख साहब हाफिज़ उन अपनी किताब ने एक वाकया नकल की दे बंदा नेकी भरावान नाल करे तेरा बजाया नहीं करदा बंदा नेकी मां बाप नाल करे तेरा बजाया नहीं करदा नेकी बंदा रिश्तेदार नाल गरीबा नाल यतीमा नाल मिस्कीना नाल करे रब नेकी जाया नहीं करदा इन अपनी किताब के अंदर एक वाकया लिखया लिखते ने एक बंदा अल्लाह को अकबर दी बीवी फौत हो गई अल्लाह ने पंज बेटियां अता की दी ने मेरे वल ध्यान करे अजे अल्लाह को अकबर पंडे बेटी जवान हो गई ने बड़ी बेटी ने फैसला कर लिया जब तक मेरे वालदे ग्रामी जिंदा ने ए बीमार ने अल्लाह को अकबल्ला इन्हों सेहत नहीं मिल जाती उन्नी देर तक मैं शादी नहीं करांगी अल्लाह को अकबल्ला चार भैन दिया शादियां कर दी दियां ध्यान करे अजे है बेटी अपने बाप की खिदमत अंदर लगी रही लोग मैं इतने एक गल करना चाहना पुत्र वडांदे जदादा तिया दुख वडांदियां अल्लाह को अकबल अल्लाह दी रहमत हुंदियां ने अल्लाह दी रहमत हुंदियां ने धीआं ते परौणियां हुंदियां ने एजाज ते इज्जत हुंदियां ने भैणां ते परौणियां हुंदियां ने मां नाल वफावां करदियां ने बाबा लई दुआ कर दिया ने
मानाल वफावा करे दिया ने बाबाल दुआवा करे दिया ने माँ बाप दी हिम्मत खुंदिया ने दिया ते परोनिया खुंदिया ने। इस बेटी ने अपनिया खुशियां बाप दी मुहब्बत अंदर कुर्बान कर दी दिया। होया किए इना दा बाप फौत हो जांदे अल्लाह को अकबर ला ते वसीयत के लेके गया है ध्यान करे आजे इना जदों वसीयत खोली ते वसीयत अंदर लिखे है मेरे मलकियत अंदर मेरी विरासत अंदर है इको मकान जिदे अंदर मैं रह रहा वा। अल्लाह को अकबर ला कायनात दे लोग इन्हें अपनिया बेटियां दे नाम वसीयत लिखी कि जिनी देर तक तुहाडी बड़ी भैन शादी नहीं कर लेंदी उन्नी देर तक तुसी अपनी हिस्सा नहीं अपना हिस्सा नहीं लैना। इन्हें की कीता भैणा ला ले जिंदर आ गई इन्हें कहा भैने तू शादी करनी है ते भावे नहीं करनी लेकिन सानू हिस्सा चाहिए है ये मकान का मुल लग गया ध्यान करे जे अल्लाह को अकबर ला मकान वेखी है हूँ मकान खाली करन का वक्त आया ना भैणा ने अपना अपना हिस्सा लै लिए ते जिन्हें मालक मकान ने मकान खरीदे इस बेटी ने अपना सारा वाकई ऐसे दे सामने रख दिता मैं अपने बाप की खिदमत किवें कीती है मेरिया भैणा ने मेरे नाल ज़्यादती किवें कीती है ते मकान खरीदन वाला भी कोई नेक बंदा सी अल्लाह वाला सी। अल्लाह को अकबर ला कहन लगी वीरा गल सुन मैनू कुछ अरसा इस मकान के अंदर रह लैन दे जदों मेरा कोई इंतजाम हो जाएगा मैं मकान खाली कर देवगी अपने मकान के अंदर रह रही है। अल्लाह को अकबर ला एक दिन ऐसा आया ये मालक मकान आए इन जनाब इन गल कर लग्या बेटी परेशान हो गई है अज मेरे को मकान खाली करा लवेगा मैं कली कली माँ ते फौत हो गई है बाप भी फौत हो गए भरावान भैणा ने भी साथ छड़ दिता है तो मैं किड़े पासे जावगी इन्हें फिक्रां दे अंदर घूमिए ते मालक मकान कह लग्या मैं मकान खाली करान वास्ते नहीं आया बल्कि मकान की रजिस्ट्री तेरे नाम करवाण वास्ते आया वा रजिस्ट्री नाम करवा दी। अल्लाह को अकबर ला कह लगा तू अपने बाप नाल नेकी कीती है मैं तेरे नाल नेकी पिया करना वा। अल्लाह को अकबर ला ते अगर तू पसंद करे ते मैं तेनू निकाह का पैगाम देना वा मेरा निकाह का पैगाम कबूल कर ले। इन्हें निकाह का पैगाम कबूल किया है ये बीबी रोंदी पई है ते कहंदी पई इन अल्लाह का अल्लाह युजियो अमल अल मुहसिनीन बाप नल ने की कीती है अल्लाह ने मकान भी अता कर दिता मकान वाला भी अता कर दिता रब कीतियां नेकियां जाया नीज करदा हजरत अवैस करनी रहमतुल्ला अलैह नु जान दियो ना मेरे पैगंबर फरमा दे नो उमर अवैस नल मुलाकात होण ते ओदे कोल अपनी बख्शिश दी दुआ जरूर करवाना आखिर वजह क्या है हजरत अवैस करनी ने अपनी मां की खिदमत के अंदर अल्लाह की कसम में सारी जिंदगी वकफ की इसे वजह करके मेरे पैगंबर की मुलाकात वास्ते नहीं जा सकया कित मेरे मां मेरी मां की खिदमत अंदर कुताई ना हो डाए कौन मेरी मां की खिदमत करेगा कौन मेरी मां का ख्याल करेगा मां की मुहब्बत अंदर मां नाल नेकी करते रहने सहाबियत वाले शरब तो मरूम हो गए ने लेकिन मां नाल नेकी नहीं छड़ी रब ने इजाज अता पूरी कायनात दा इमाम मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह दी कसम अपने मुराद नू हजरत उमर नू मुराद मुस्तफा नू मेरे पैगंबर ने मुखातब करके फरमाया आप फरमा दे उमर जे अवैस मिल जे ते ओदे कोल अपने वास्ते दुआ करवाना की पता चलिया अल्लाह ने कियां कीतियां साया नहीं जे करदा। तो आखिरी हदीस पढ़ के गल खत्म करना चाहना नेकियां करे आकर अपने भरावां नाल नेकी करे आकर अपने मापिया नाल सही बुखारी दी रवायत है मुस्लिम दे अंदर भी हदीस मौजूद है हदीस दियां दीगर किताबां दे अंदर भी बात मौजूद है। तीन बंदे ने ऐन करके चलते चलते सफर दे अंदर निकले ने अल्लाह को अकबर ला तूफान आए बारिश आई है ऐन करके गार दा सहारा लिया है ध्यान करे जो सिख मुरीद के दियो बासियो अल्लाह को अकबर ला इधर जनाब पहाड़ी दी छोटी तो
पत्थर चलिए गार दे दरवाजे दे आके रुक गए। अल्लाह अकबर ला गार दा मुंह बंद हो गए। इंज समझ लो लाक डाउन हो गए, लाक डाउन हो गए। अज भी लाक डाउन होंगे पैने मुसलमाना तेरे पल्ले अंदर ऐसी कोनेकी है जेड़ी रब की बारगाह के अंदर पेश करे। लाक डाउन मुक जान, महंगाइया मुक जान, बेरोजगारियां मुक जान, कितों रब के सामने झुकेगा, कितों ऐसा नेकियां करेगा। हुण ते तेरिया बेटियां लैणा दे अंदर लग के दो दो किलो आटे वास्ते तड़पदियां पईआं ने, परेशान हुंदियां पईआं ने। अल्लाह को अकबर ला लोग आटे दे एक एक किलो वास्ते तरसते पै ने, चीनी दे एक एक किलो वास्ते लैणा दे अंदर लग के खड़े ने। कितों तेरी जिंदगी दे अंदर ऐसियां नेकियां आणगियां, महंगाई मुक जाएगी, बेरोजगारी मुक जाएगी, लॉकडाउन मुक जाणगे। ध्यान करे अजे ए तीन बंदे गार दे अंदर फनस गए ते आपस दे अंदर गल्लां पै करदे ने। कहंदे ने हुण सवाए मौत तो कोई चारा नहीं। अल्लाह को अकबला एक बोल करके कहन लगया यार कोई अपनी जिंदगी दी इंज दीने की जड़ी खाली सदन अल्लाह की रजा की खातर की थी होए, अल्लाह की बारगाह के अंदर पेश करिए। हो सकता है कायनात दा रब साड़ी इस नेकी नु कबूल करके सानू माफ कर दे, इस परेशानी तो निजात अता कर दे। कसरत दे नौजवान बैठे ने, यकीनन मेरिया मावां बैगना भी तशरीफ लै करके आईया होणगियां। मेरी पूरी तकरीर दा छोड़े से हदीस पाक दे अंदर मेरे तुहाडे पीरो मनुष्य जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी पाक फरमांदे ने, इन्हां दिनों एक बंदा खड़ा होया ते खड़ा हो करके कहंदे मालिक तू जाने एक बंदा मैं मजदूरी ते रखिया, उन्हें सारा दिन मजदूरी कीती है, शाम नूं मैं मजदूरी देण लग्या ते कहण लग्या मजदूरी ज्यादा कीती है ते मजदूरी थोड़ी देंदा पे। मैनूं क्या यार जिहड़ी तेरी मेरी मजदूरी तैं होई सी मैं पूरी मजदूरी दे रहा। एक गुस्से नाल छड़ के चला गया। अल्लाह मैं उस मजदूरी काम किते अल्लाह ने, अल्लाह तू दे अंदर बरकतां पा दित्तियां ने। फिर एक दिन मजबूर हो गया, वो मजबूरियां आई जांदियां ने, हालात बदल लगियां, पता नहीं जे लगदा दिल कर लिया मुन्नुदा विलोखा बेन नास। अपनी कुर्सी ते नाद ना करया कर, अपनी दुकान ते नाद ना करया कर, अपनी फैक्ट्री ते नाद ना करया कर, अपने बंगलियां ते ओदियां ते नाद ना करया कर। अल्लाह की कसम मैं वड्डे वड्डे मुरब दिन मजबूर होके आ गया। कहंदा यार जिन्नी को मेरी मजदूरी बनती सी उन्नी दे छड़ना। अल्लाह को अकबला ये जिन्ना माल सी मैं ते हवाले कर दिता, अल्लाह लै करके चला गया। मालिका मैं ओदा हक नहीं खादा, उस बंदे नाल नेकी कीतीए तेनू राधी करन वास्ते कीतीए। अल्लाह ए नेकी कबूल ते सानू इस परेशानी तो निजात अता कर दे। नबी पाक फरमांदे ने इन्ने नेकी रब दी बारगाह दे अंदर पेश कीतीए, इतना को पत्थर अट गए कि रोशनी आनी शुरू हो गई है। दूसरा बंदा खड़ा होया कहिंदा अल्लाह तू जानने मैं अपने चचे की बेटी नाल इश्क करदा सी, मुहब्बत करदा सी, एक दिन मजबूर हो के मेरे दरवाजे ते आ गई। ओए सेखम दे आबासियां हाथ बन्ने मजबूरां दियां मजबूरियां तो फायदा ना उठाया कर। अल्लाह की कसमें कोई बंदा किसी वेले भी मजबूर हो सकदे, किसी की मजबूरी वेख के ओदी इज्जत नलाम ना करया कर। किसी की इज्जत अल्लाह किसी की मजबूरी वेख करके ओदा तमाशा ना लगाया कर। किसे दी मजबूरी वेख के 5 किलो चीनी दे के तस्वीरां फेसबुक ते नशर ना करया कर। 10 किलो दा आटा दे करके पूरे जमाने दे अंदर नशर ना करया कर। ना मजबूरां दियां फायदियां फायदे उठाया कर मजबूरियां दे। अल्लाह को अकबर ला कहंदा मालिका ए मेरे चचे दी बेटी मजबूर हो के मेरे दरवाजे ते आई है,
अल्लाह बहन क्या अगर मेरे नाल बदकारी करेंगी ते मैं तेनू पैसे दे छड़ांगा। ये बेचारी मजबूर सी बदकारी करन ते जनाब राजी हो गई है। इंज जो मैं बदकारी कर लगा ये बीबी दियां अखां डुल पईआं ते रो करके कहंदी बाद आ जा खयानत ना कर रब कोलों डर जा। अल्लाह मेरे दिल दे अंदर तेरा डर आ गया मैनू पैसे भी दे दिते ते उहनू आखियां भी कुछ नहीं। अल्लाह जे नेकी तेरी बारगाह दे अंदर कबूल ते इस परेशानी तो नजात अता कर दे। अल्लाह फरमांदे ने नबी पाक फरमांदे ने इतना को पत्थर हट गया कि आसमान नजर आना शुरू हो गए। तीसरा बंदा खड़ा हो गया अल्लाह को अकबल को इंज दी नेकी बल्ले जंदर है। तीया साल हो गए चालिया साल हो गए पंजावा साल हो गए को तेरे बल्ले जंदर एक भी इंज दी नेकी है कि नहीं। ध्यान करी अल्लाह को अकबल है बंदा कहना अल्लाह तू जान मैं बकरियां दा चरवाया बकरियां चराण वाला एंड बकरियां चरा करके ले आंदा दुध दोया करदा सब तो पहला अपने अम्मी अबू नू बुलाया करदा फिर अपने बच्चियां नू बुलाया करदा। एक दिन इंज दा गए अल्लाह मैं बकरियां चरांदा चरांदा दूर चला गया वापस आया शामा पै गईया ने मेरे अम्मी अबू सो गए ने एंड करके मैं दुध दोए बर्तन दे अंदर डालिए अपने मां बाप दे सराहणे वल खड़ा हो गया। ए मुसलमाना तेरे घर दे अंदर तेरे मां बाप मौजूद ने वक्त दे कदर कर ले इन्हां दी इज्जत कर ले इन्हां दे इहतराम कर ले। ए मापे टुर जाण ते घर सुंजे सुंजे नजर आंदे ने मापे टुर जाण ते घर बिरौण के नजर आंदे ने मापे टुर जाण ते घर दियां रौनकां मुक जांदियां ने। मैं कहना जिस घर दे अंदर मां बाप मौजूद ने भावे कखां दी कुल्लीए कायनात दियां दौलतां मौजूद ने ते जिस घर दे अंदर मापे कोई नहीं भावे कई कई मरलियां दियां कोठियां ने अल्लाह दी कसमे बिरौण कते सुंजे नजर आंदे ने। अज तेरे कोल मापियां वाली नेमत मौजूद है कदर कर ले। कहण लगे अल्लाह मेरे समीर ने नहीं गवारा कीता कि मेरे मापे सुते ने मैं अपने बच्चियां नू पहले दुध पिलावां ते फिर अपने मापियां नू पिलावां। हदीस पाक दे अल्फाज़ ने ए बंदा कहंदा अल्लाह मेरे छोटे छोटे बच्चे मेरे पैरां दे अंदर बिलक बिलक करके सौंग है मैं अपने बच्चियां नू दूध नहीं पिलाया क्योंकि मेरे जमीर ने बर्दाश्त नहीं किया गवारा नहीं किया मेरे मापे भुखे सुते होण अल्लाह अपनी मर्जी नाल उठे ने मैं उठाया भी नहीं कितने अल्लाह नींद खराब हो जाए। ये उठे ने ना दुध पीते अल्लाह जिन्ने की तेरी बार गा जमदर कबूले सानू इस परेशानी तो नजात अता कर दे। नबी पाक फरमांदे ने ओ पत्थर जेड़े कई बंदे मिल के कटा नहीं सी सकदे इन्हां तिन्ना बंदियां अपनियां नेकियां अल्लाह दी बार गा जमदर पेश कीतियां ने पत्थर आप ही हट गए अल्लाह ने इस परेशानी तो नजात अता कर दी है। कुरान सच कहिंदा पिया है सुबिर इन लागा अला अजरल मुगसनी इंज दियां नेकियां कर मापियां नाल नेकियां कर भरावां नाल नेकियां कर भैणां नाल नेकियां कर गरीबां नाल नेकियां कर यतीमां नाल नेकियां कर बेवां नाल नेकियां कर मापियां नाल नेकियां कर मां नाल नेकी कर। गल मुकदी मुकावां मेरे पैगंबर ने वेखिया रहमत ते कायनात फरमांदे ने जन्नत दे अंदर कुरान पढ़न दियां आवाज़ां दियां पईआं ने। आप फरमांदे ने कौन है जिहड़ा जन्नत दे अंदर बैठ के कुरान पढ़ पे। नबी पाक फरमाते ने मैनूं दस्सिया गया सोणिया जन्नत दे अंदर ते कोई कुरान नहीं पढ़िया ए तुहाडा सहाबी कारस है जमीन ते कुरान पढ़दे ते कुरान पढ़न दियां आवाज़ां रब दे जन्नत दे अंदर सुनाई देंदियां ने। आप फरमाते ने गां गां मेरा हारसा अपनी मां नाल बड़ियां नेकियां करदा ए बटे टुर गई कबरे अंदर वो चले आ मां नहीं लभणी ओ यारा मां नहीं लभणी जे टुर गई कबरे अंदर ओ वीरा मां नहीं लभणी ओ यारा मां
नहीं लभनी। जदों दुनिया ठुकराएगी फिर तेनू माया दे आएगी। जदों दुनिया ठुकराएगी फिर तेनू माया दे आएगी। तू रोवेंगा कबर ते बै, तू रोवेंगा कबर ते बै, अगों फिर खां नहीं लभनी। यारा मां नहीं लभनी जे टुर गई कबर अंदर, वो चले मां नहीं लभनी। वो वीरा मां नहीं लभनी। रोवेंगा सतावेंगा जे मां दा दिल दुखावेंगा। रोवेंगा सतावेंगा जे मापियां दा दिल दुखावेंगा। गमां तों सारे छुपावण लई, गमां तों सारे छुपावण लई किते वी थां नहीं लभणी। यारा मां नहीं लभणी जे टुर गई कबर अंदर, वो जलिया मां नहीं लभणी। ओ यारा मां नहीं लभणी। रब्बे रहम हुमा कमा रब्बा याना सगीरा, रब्बा नफिली वाली वाली दैया वाली मुमिनीन यौम यकूमुल हिसाब। दुआ करो मेरे समय जिन्हों के माँ बाप फौत हो गया, अल्लाह उन्होंने मगफरत फरमाए। भाई जुहेब हसन साहब, अल्लाह इन्हों की वालदा मोहतरमा की मगफरत फरमाए। जन्नतुल फिरदौस के अंदर आला मुकाम अता फरमाए। जिन्हें भाइयों अज के प्रोग्राम का इहतमाम किया, बड़ा लंबा मौजू, तीन चार घंटिया का मौजू है। यह नेकियां वाला सिला रहमी वाला इन्ना मुकण वाला मौजू। अल्लाह ताला को दुआ है अल्लाह सानू अपने रिश्तों का ख्याल रखने की तौफीक अता फरमाए।